ये चेक नट खोलने वाला रिंच लेके आओ जल्दी से। खाली सल्टर काम करते रहता है। वो बड़ा वाला रिंच लेके आओ जो इसमें ठीक है, इसको रोकने को। समझ गया। उधर जाकर झाल को पकड़ो, घूमना नहीं चाहिए। घुमा इस बारी तुम्हारा गाड़ में। बहुत दोगला बाटी थी गड़ुआ हो बेकारे तो न सारे